जीडेक्स कफ सिरप ड्राई कफ की दवा है जिसको डॉक्टर रेड्डी ने तैयार किया है। शुगर फ्री और नॉर्मल दोनों फॉर्मेट में मार्केट में अवेलेबल है। ड्राई कफ को निकालने के लिए, गले की खराश को कम करने के लिए, डायबिटीज के मरीज और अदर मरीज जो कफ से पीड़ित हैं वो एज और वेट के अकॉर्डिंग 5 ml या 10 ml करके दिन में 3 बार ले सकते हैं।